हेलो स्टूडेंट्स, दिस इज़ भाष्वती टीचर. वेलकम टू माय चैनल लर्निंग इंग्लिश विद भाष्वती टीचर. एंड टुडे वी विल कंप्लीट दिस लेसन, लेसन नंबर 4.3, वर्ल्ड हेरिटेज. ओके, सो कम, लेट्स गेट स्टार्टेड. द वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी. टुडे द वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी इज़ द मेन ग्रुप रिस्पॉन्सिबल फॉर एस्टैब्लिशिंग विच साइट्स विल बी लिस्टेड एज अ यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट. The committee meets once a year and consists of representatives from 21 state parties that are elected for 6-year terms by the World Heritage Center's General Assembly. The state parties are then responsible for identifying and nominating new sites within their territory to be considered for inclusion on the World Heritage List, becoming a World Heritage Site. There are 5 steps in becoming World Heritage Site, the first of which is for a country or state party to take an inventory of its significant cultural. Okay, तो वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी कैसे फॉर्म होती है? जो एक वर्ल्ड हेरिटेज कमिटी है वो एक मेन ग्रुप है जो कि डिसाइड करती है कि कौन से साइट जो हैं जो यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट के लिस्ट में आएंगे. ये कमिटी जो है साल में एक बार मिलती है, जिसमें 21 स्टेट पार्टीज़ के रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं और ये हर 6 साल में इलेक्ट होते हैं वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर के जनरल असेंबली में. फिर ये जो स्टेट पार्टीज़ होती हैं रिस्पॉन्सिबल होती है ताकि वो पता लगा सके, नॉमिनेट कर सके नए नए साइट्स को उनके टेरिटरी के अंदर और जिसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में हम लोग इंक्लूड कर सकें. वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनने के लिए कौन से ये होते हैं, शर्तें होती हैं. 5 स्टेप्स हैं वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनने के लिए. सबसे पहले तो कंट्री या जो स्टेट पार्टी है, दे हैव टू टेक एन इन्वेंट्री. उसका अगर कोई सिग्निफिकेंट कल्चरल एंड नेचुरल साइट है तो this is called the tentative list and it is important because nominations to the World Heritage Site will not be considered unless the nominated site was first included on the tentative list. Next, countries are then able to select sites from their tentative list to be included on the nomination file. The third step is a review of the nomination file by 2 advisory bodies consisting of the International Council on Monuments and Sites and the World Conservation Union, who then make recommendations to the World Heritage Committee. The World Heritage Committee meets once a year to review these recommendations and decide which sites will be added to the World Heritage List. The final step in becoming a World Heritage Site is determining whether or not a nominated site meets at least 1 of 10 selection criteria. If the site meets these criteria, it can then be inscribed on the World Heritage List. Once a site goes through this process and is chosen, it remains the property of the country on whose territory it sits, but it also becomes considered within the international community. 18th April is World Heritage Day. Types of World Heritage Sites. As of 2009, there are 890 World Heritage Sites that are located in 148 countries map. 689 of these sites are cultural and include places like Sydney Opera House in Australia and the historic center of Vienna in Austria. In 176 are natural and feature such locations as US Yellowstone and Grand Canyon National Parks. 25 of the World Heritage Sites are considered mixed, that is natural and cultural. Peru's Machu Picchu is one of these. Italy has the highest number of World Heritage Sites with 44. India has 36, 28 cultural, 7 natural and 1 mixed World Heritage Sites. The World Heritage Committee has divided the world's countries into 5 geographic zones, which include Africa, Arab States, Asia Pacific, including Australia and Oceania, Europe and North America, and Latin America and the Caribbean. World Heritage Sites in danger. Like many natural and historic cultural sites around the world, many World Heritage Sites are in danger of being destroyed or lost due to war. Poaching, natural disasters like earthquake, uncontrolled urbanization, heavy tourist traffic and environmental factors like air pollution and acid rain. World Heritage Sites that are in danger are inscribed on a separate list of World Heritage Sites in danger, which allows the World Heritage Committee to allocate resources from the World Heritage Fund to that site. In addition, different plans are put into place to protect and or restore the site. If, however, a site loses the characteristics which allowed for it to be originally included on the World Heritage List, the World Heritage Committee can choose to delete the site from the list.
टू लर्न फ्रॉम अबाउट वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स विजिट द वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर्स वेबसाइट एट whc.unesco.org. Now this is United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO. Okay, you can see these two pics, and now I will explain in Hindi. सबसे पहले तो लोग अपने देश में से वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स को ढूंढ के निकालते हैं, जो कि नेचुरल साइट्स हो सकते हैं या फिर कोई कल्चरल साइट्स हो सकते हैं, जिसको टेंटेटिव लिस्ट बोला जाता है, मतलब कि टेम्पोररी लिस्ट. और ये इम्पोर्टेंट होता है क्योंकि वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट के लिए इसका नॉमिनेशन हम लोग तब तक कंसिडर नहीं कर सकते जब तक नॉमिनेटेड साइट जो है वो टेंटेटिव लिस्ट में इंक्लूडेड नहीं होती. उसके बाद कंट्रीज़ जो हैं वो अपने सिटीज़ को सिलेक्ट करते हैं टेंटेटिव लिस्ट में से, फिर वो नॉमिनेशन फाइल में उसको इंक्लूड करते हैं. तीसरा स्टेप है कि जो रिव्यू होता है नॉमिनेशन फाइल का, उसके लिए दो एडवाइजरी बॉडीज़ होती हैं, जो कि कंसिस्ट करते हैं इंटरनेशनल काउंसिल ऑन मॉन्यूमेंट्स एंड साइट्स एंड वर्ल्ड कंजर्वेशन यूनियन. देन फिर वो रिकमेंडेशन बनाते हैं वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के लिए. फिर ये जो वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी है, ये साल में एक बार मिलती है ये रिकमेंडेशंस को रिव्यू करने के लिए, और डिसाइड करते हैं कि कौन से साइट जो है वो वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में ऐड होंगे. फिर ये जो फाइनल स्टेप है वर्ल्ड हेरिटेज साइट को बनाने का, तो हमको ये डिटरमाइन करना पड़ता है कि ये नॉमिनेटेड साइट जो है, जिसमें 10 सिलेक्शन क्राइटेरिया में से एटलीस्ट एक क्राइटेरिया के साथ वो मिलता है कि नहीं. अगर ये साइट ये क्राइटेरिया के साथ मिलता है तो इसको हम लोग इंस्क्राइब कर सकते हैं वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में, मतलब कि इंक्लूड कर सकते हैं. फिर ये जो साइट है, इस प्रोसेस से अगर ये अंडरगो करता है और उसके बाद इसका सिलेक्शन होता है, तो फिर वो प्रॉपर्टी हो जाती है उस कंट्री की और उस टेरिटरी के ऊपर जहाँ पे वो बैठा है जो साइट है. लेकिन फिर ये इंटरनेशनल कम्युनिटी का भी एक पार्ट हो जाता है. 18 अप्रैल इज़ वर्ल्ड हेरिटेज डे. देन टाइप्स ऑफ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स, 2009 तक 890 वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स थे, जो कि 148 कंट्रीज़ में अलग अलग जगहों पर लोकेटेड हैं. उसमें से 689 जो है ये साइट्स में ये कल्चरल होते हैं, कल्चरल है, और जिसमें प्लेसेस हैं जैसे कि सिडनी ओपरा हाउस ऑस्ट्रेलिया का, हिस्टोरिक सेंटर ऑफ वियना ऑस्ट्रेलिया में. देन 176 जो है वो नेचुरल है, और जो कि फीचर करते हैं जैसे कि लोकेशन, कौन से यूएस के येलोस्टोन, ग्रैंड कैनियन नेशनल पार्क. फिर 25 इसमें से जो वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है, दे आर कंसिडर्ड मिक्स्ड, नेचुरल भी है कल्चरल भी है, जैसे कि पेरू का माचू पिचू जो है वो. इटली में हाईएस्ट नंबर ऑफ वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है, जो कि 44 है. इंडिया में तो सिर्फ 36 हैं, उसमें से 28 कल्चरल है, 7 नेचुरल है और एक मिक्स्ड है. वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है, वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी डिवाइड होती है वर्ल्ड के कंट्रीज़ में 5 ज्योग्राफिक जोन्स में. सबसे पहला है अफ्रीका, दूसरा है अरब स्टेट्स, तीसरा है एशिया पैसिफिक जिसमें ऑस्ट्रेलिया और ओशियाना भी आ जाता है, फिर चौथा है यूरोप और नॉर्थ अमेरिका, और पांचवा है लैटिन अमेरिका एंड द कैरिबियन. फिर उसके बाद वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो है वो एक डेंजर में है. जैसे नेचुरल और हिस्टोरिक कल्चरल साइट्स पूरे वर्ल्ड में होते हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो होते हैं वो भी खतरे में रहते हैं कि वो डिस्ट्रॉय हो जाएंगे या किसी वॉर या इसके वक्त वो ख़त्म हो जाएंगे पोचिंग की वजह से. नाउ ऑल ऑफ यू नो अजंता इलोरा, वो तो कितने ही हमारे देश का हेरिटेज है, बट स्टिल लोग क्या करते हैं, वहाँ की मूर्तियाँ चुरा के ले जाते हैं और इंटरनेशनल मार्केट में बेचते हैं. तो दैट इज़ पोचिंग, इल्लीगल तरीके से चुराना. फिर नेचुरल डिज़ास्टर, कभी अर्थक्वेक हो गया या अनकंट्रोल्ड अर्बनाइजेशन, मतलब तुमने वर्ल्ड हेरिटेज के जगह को क्लीन करके वहाँ पे तुमने शहर खड़ा कर दिया. हैवी टूरिस्ट ट्रैफिक, यहाँ पे टूरिस्ट के आने जाने पर कोई रोक नहीं, फिर टूरिस्ट लाके आके उस जगह को गंदा करके जा रहे हैं. एनवायरमेंटल फैक्टर्स जैसे कि एयर पोल्यूशन या एसिड रेन, ये सारी चीज़ों की वजह से वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो है वो खतरे में पड़ जाते हैं. वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो डेंजर में हैं, उनको एक सेपरेट लिस्ट बनता है वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स इन डेंजर में, और फिर वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी जो है वो अपने रिसोर्सेस, अपने पैसे, अपने लोग, अपने आइडियाज़ उसको एलोकेट करते हैं वर्ल्ड हेरिटेज फंड में से उस साइट को बचाने के लिए. और इसके साथ साथ डिफरेंट प्लान्स बनाए जाते हैं इस जगह को प्रोटेक्ट करने के लिए, इस साइट को रिस्टोर करने के लिए. इफ़ हावेवर अगर एक साइट अपना कैरेक्टरिस्टिक पूरा लूज़ कर देता है,
जो कि ओरिजिनली इंक्लूड उसको वर्ल्ड हेरिटेज लिस्ट में इंक्लूड करने का जो उसका गुण था, फिर वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी जो है इस साइट को इस लिस्ट में से डिलीट कर सकती है। दैट्स वाई यू नो कि ताजमहल को कितना अच्छे से मेंटेन करके रखना पड़ता होगा। टुमारो इफ दैट ताजमहल इज़ इन इट लुक्स वेरी डर्टी, इट इज़ नॉट क्लीन, तो फिर वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी उसको अपने लिस्ट में से निकाल देगी। और वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में अगर आप लोग कुछ जानना चाहें तो यू कैन विजिट दैट वर्ल्ड हेरिटेज सेंटर्स वेबसाइट UNESCO.org। ओके, सो नाउ दिस चैप्टर इज़ ओवर। थैंक यू फॉर वॉचिंग, लाइक एंड सब्सक्राइब द चैनल। वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।